ओ यूज से तो ट्रेनिंग गेमिंग क्लास में बड़ी क्लास करने जा रहे हैं लैम्बोर्गिनी एक्सट्रीम कार ड्राइविंग। तो आज हम चलाने वाले हैं दो मस्टैंग जीटी। तो लेट्स स्टार्ट गेट। तो चलते हैं गाइस, तो चलते हैं चलो। तो भाई लेट्स स्टार्ट गेट। कम कर पास में आ गया ना इसलिए। तो लेट्स स्टार्ट गेट। गाइस व्हील्स बता देना कैसे लग रहे हैं भाई। व्हील्स कैसे लग रहे हैं बताओ यार। व्हील्स हाँ भाई, मैं आपको व्हील्स दिखा देता हूँ, दिखा दूंगा अभी थोड़ी देर में भाई। भाई चलते हैं अभी एयरपोर्ट की तरफ। तो भाई सॉन्ग बजा लेते हैं इसमें कार में। 3, 2, 1 बजा दिए गाइस। तो गाइस एयरपोर्ट एंट्री तो हो चुकी है। तो लेट्स स्टार्ट गए भाई। सही चलते हैं गाइस। ओ भाई टक्कर हो गई भाई। गाइस कार डैमेज हो चुकी है भाई। अंदर आगे से तो भाई बिल्कुल नहीं है, पीछे से देखो गाइस भाई। लेकिन गैंगस्टर लग रही है यार ये कार। तो व्हील्स देखो आप, व्हील्स देखो, व्हील्स गाइस को रिपेयर करके मिलते हैं। तो लेफ्ट स्टेट की तरफ जाओ अभी। तो गाइस रिपेयर करके मिलते हैं। तो गाइस तो कार को देखो। तो गाइस कार रिपेयर हो चुकी आ चुकी है। तो लेफ्ट साइड के तो आप कहीं से स्क्रैच नहीं है। तो गाइस तो चलते हैं अब, यहाँ से जंप मार देंगे भाई। धीरे से मारना भाई। ओ भाई क्योंकि तगड़ी जंप है भाई इसकी कारों की। तो कार में तो अलग ही है। कार तो भाई अलग टाइप की होती है ना। कार तो एक ही बार में लगा देती है। और वो भाई जीप रैंगलर तो अलग ही टाइप है वो। देखो ओ भाई, ओ भाई लेफ्ट स्टाइल है। वही ड्रिफ्ट करते हैं। वही ड्रिफ्ट करते हैं। भाई ड्रिफ्ट टाइम तो अच्छा है यार। ओ भाई एरोप्लेन नीचे से निकल के गाइस अपन एयरपोर्ट एयरप्लेन के भाई। हाय हाय भाई लग तो रही है भाई कमाल की गाड़ी यार। ओ भाई लेट्स स्टार्ट इट। भाई तो सॉन्ग तो बहुत थोड़ी है यार। चलते हैं गाइस। भाई ड्रिफ्ट मोड पे लगी है गाइस। इसका सही है भाई, ड्रिफ्ट अपने आप ही मार देंगे। मैं तो ड्रिफ्ट मोड पे लगाई हूँ, आपको लग रहा हो कि ड्रिफ्ट नहीं चला यार। ड्रिफ्ट मोड पे तो लगाए होंगे। गाइस गाना इसमें बहुत अच्छा है गाइस। ये भाई इसको फीलिंग में अलग आता है यार ये वाला। 3, 2, 1 गाइस यहीं पे आ चुके हैं अपन। तब तो गाइस चलते हैं। तो भाई एयरपोर्ट से बाहर निकल चुके थे लेफ्ट साइड के भाई। अब खेत में आ चुके हैं भाई। खेत में अपने खेत में आ चुके हैं, अपना मेन खेत डेफोरेस्टेड का भाई। एक बार भाई नदी में चलते गाइस। इतना पर भाई नदी में चली रही हो। भाई चलते हैं गाइस।
गाइस अब हम वाटर में जाते हैं गाइस। स्लो कर, स्लो कर। गाइस चल रहे हैं यार, इसको तो उड़ाना ही है साले को। अभी और मिलेंगे गाइस ये वाले ट्रक। ये आ गया, ये छुपेगा, मुझसे छुपेगा। ओ भाई कार तो भाई गैंगस्टर से भी अलग लुक लग रही है भाई। स्कॉर्पियो का आप जानते ही होंगे, स्कॉर्पियो S11 से भाई इसकी वो गैंगस्टर लगती है भाई। मस्टैंग को अपन ने गैंगस्टर बना दिया भाई, वो भी अलॉय व्हील से भाई, गैंगस्टर बना दिया भाई। वो वाले स्टार वाले S11 में वो अलग अलग आते थे भाई। तो भाई चवन को चलना है। आपको याद ही होगा कहाँ चलना है अपन को, नहीं है याद? भूल गए होगे शायद, नहीं भूले होगे ना? जो भूल गए तो आप अब देख ही लो, देख ही लो, देख ही लो, देख ही लो भाई, देख ही लो कहाँ चलना था अपन को। हमारे में आ गया होगा ना बाजीगर। हम बाजीगर हैं गाइस। भाई देखा इसे यहाँ पे ड्रिफ्ट मारते हैं। भाई चलते गए तो इलेक्ट्रिक स्टार के भाई। भाई चलते हैं गाइस। ओ भाई डूब गई यार। बस एयरपोर्ट से भी और खेतों से भी बाहर निकल चुके हैं तो अब आ गए मेन रोड में भाई। मेन रोड में तो आ चुके हैं भाई। यहाँ पे गाड़ी रखी रहती थी गाइस, जहाँ पे एक कॉइन है। तो इलेक्ट्रिक स्टार्ट गए गाइस। गाइस एक चीज़ बताऊँ आपको। तो गाइस मैं अपना इंस्टाग्राम अकाउंट बनाने वाला हूँ आपको। मेरा अकाउंट है भाई प्रिंस यादव 4000। तो आपको सुनाई दे देगा वो, तो आप क्या करो भाई। प्रिंस यादव मेरे 4000 है भाई, प्रिंस यादव 4000। भाई मेरी फ़ोटो लगी होगी, आपने तो मुझे पहचान भी नहीं पाया होगा। पहचान लोगे लेकिन फ़ोटो तो लगी है भाई यूट्यूब अकाउंट में, मेरी फ़ोटो तो लगी है। एक दिन पहली बार बता रहा हूँ मैं। वैसे तो कोई नहीं बताता, मैं बता रहा हूँ आपको। तो भाई बता ही देता हूँ, मैंने सोचा। भाई चलते हैं यार। मायने तो भाई सपना भाई, सपना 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 गाड़ी पी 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 पी। यार चल दिया यार, अलग ही टाइप इसका यार भाई। भाई यार क्या लग रही है यार, देना फिर से देना। ओ भाई ओ भाई लग तो रही। भाई यहाँ से सीधा वहाँ। भाई आपने लुक तो देख ही लिया होगा। ओ भाई आपने तो वो भी देख लिया होगा, मेरे टायर तो देख ही लिए होंगे, व्हील्स मतलब एलॉय व्हील्स तो देख ही लिए होंगे भाई।
भाई यहाँ से कहीं से भी चल जाएगी ये, है ना? 1 ही मिनट में भाई, आराम से चल जाएगी भाई। तो guys, तो आपको वीडियो पसंद आई हो तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना इस वीडियो में, शेयर कर देना इस वीडियो में, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तो चुकती भाई वैसे नई वीडियो करेंगे, तो मिलते हैं न्यू कार के साथ, न्यू गेम के साथ, तो बाय बाय।